एक कफ सिरप की घटना के कारण से जिन बच्चों की दुखद मृत्यु हुई, मैं आज स्वयं छिंदवाड़ा जिले के परासिया के पास के न्यूटन गांव में भी आया हूं और जैसे कि जानकारी आई, तुरंत जितना हो सकता है प्रशासन के माध्यम से आज भी हमने ड्रग कंट्रोलर को हटाने का बताया है। डिप्टी ड्रग कंट्रोलर जिनकी जवाबदेही, उनको सस्पेंड किया है, इंस्पेक्टरों को भी सस्पेंड किया। और दुख की इस घड़ी में खासकर जिस कंपनी से मल बन के आया है, उस कंपनी के खिलाफ भी कार्रवाई तमिलनाडु सरकार से कहा कि वो उस पर कठोर कार्रवाई करे और उन्होंने सारे प्रोडक्ट बंद कर दिए। मूल रूप से तमिलनाडु की जिस फैक्ट्री में ये जिस स्थिति में बन रहा था, मुझे बताया गया कि वो अमानक तरीके से, और वहाँ स्टोर भी इस टाइप की चीज़ें, वहाँ की सरकार से कहा और सरकार ने उन सारी बातों को संज्ञान में लेते हुए सारे प्रोडक्ट को बैन किया है। मध्य प्रदेश में दोबारा ऐसी घटना ना हो, हमने तो यही कहा कि किसी हालत में दवाई फैक्ट्रियों पे प्रॉपर जांच हो और रैंडम हमारे यहाँ के भी अधिकारी जांचें, भले ही किसी कंपनी किसी राज्य से भी आए, लेकिन हमारे अधिकारी भी इसकी चिंता करें, इसलिए हम प्रॉपर निर्देश जारी किए। मैं दुख की इस घड़ी में परिवार के साथ हूँ और ये संवेदनशील मुद्दा है। इस मुद्दे पे हम सब दुख के साथ इस कष्ट से, और जो पीड़ित पक्ष है, बच्चे हैं, उनके लिए भी हमने कहा उनको अच्छे से अच्छा बेहतर इलाज हो सके, जो प्रबंधन लगेगा सरकार सब करने पड़ेगा। कांग्रेस के पास सिवाय आरोप लगाने के, बोलने के कुछ है नहीं। अंतिम में करा आपका हमारे से क्या बात है? बच्चे अपने घर के बच्चे हैं, आप सबको दम दे और ये वो फैक्ट्री भी बंद करा दी हमने तमिलनाडु से, जहाँ से दवाई आई थी, हमने कार्रवाई कराते हुए उस फैक्ट्री में करने का बोला और दोबारा ऐसी कोई घटना न हो, इसके प्रबंधन भी कर दिए। आज तो कई लोगों ने हमने कार्रवाई की, ऐसे कभी किसी वो जांच कर वो निकला, वो किसी के पास इंस्पेक्टर जनरल का किसी के पास भी नहीं है, लेकिन तो बता दो तो लाना नहीं। हम लोग की गाड़ी में हम लोग सब वो आप हमने फास्ट ट्रैक पे काम किए, आपने पूरा बहुत सहयोग रहा। आपका धन्यवाद। बहुत सपोर्ट मिला, उनने भी हमको एप्स के लिए लेटर वगैरह लिखे थे, लेकिन आप लोगों ने आपका बाद में